धमाके के कुछ ही मिनट के बाद हमारे देश के गृह मंत्री ब्लास्ट सीन में मौजूद थे। इसका मतलब आप समझते हैं? आप सोचो कि एक धमाका हो गया इतनी जल्दी, बहुत बड़ा इलाका है यार चांदनी चौक का, हो सकता है आतंकवादियों ने दूसरा डिवाइस भी लगाया हो, कोई दूसरा बॉम्ब भी वहां प्लान किया हो। तब तक देश का प्रोटोकॉल होता है कि जब तक पूरे एरिया को सिक्योर नहीं किया जाता, सेफ नहीं किया जाता, हमारी एनबीडीसी नेशनल बॉम्ब डाटा सेंटर, एनआईए, एनएसजी क्लियरेंस की रिपोर्ट नहीं देगी, देश का कोई भी वीवीआईपी उस जगह पर नहीं आएगा। लेकिन इसके बावजूद भी हमारे देश के गृह मंत्री उस जगह पर मौजूद थे यार। सिर्फ किस लिए? इस देश को यह बताने के लिए कि यह देश आपके साथ है, जिस जगह पर एक आम आदमी भी जाने से डरेगा, क्योंकि अभी अभी एक धमाका हुआ है, दूसरा भी हो सकता है। देश के गृह मंत्री वहां पर मौजूद है।